नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप और आप देख रहे हैं टेक और यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं पीसी बिल्ड अंडर 12 के। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा है, उसे प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता चल जाए। और मैं आपको ये भी बता दूँ, ये एक बजट पीसी बिल्ड है और अगर आप एक हाई फाई गेम करना चाहते हैं तो इससे नहीं हो पाएगी। ये छोटे मोटे गेम चला देगा लेकिन आप इससे अच्छे अच्छे गेम नहीं चला पाएंगे, क्योंकि ये बजट पीसी बिल्ड है। 12,000 के अंदर आपको एक पीसी मिल रहा है, आपके लिए बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगर आपको गेमिंग करनी है तो आप हमारा पुराना पीसी बिल्ड देख सकते हैं, आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट कंपोनेंट है वो है प्रोसेसर, जो है इंटेल कोर ड्यू ई8 500 और ये डुअल कोर प्रोसेसर है। इसका जो क्लॉक स्पीड है वो है 3.16 गीगाहर्ट्ज़ और ये रैम सपोर्ट करता है 1333 मेगाहर्ट्ज़ का। और ये इस बजट में काफ़ी अच्छा वन ऑफ द बेस्ट प्रोसेसर है। इसका जो प्राइस है, इसका जो रेट है वो है 750 रुपीज़, यानी कि 744 आपको अमेज़ॉन पे अभी मिल जाएगा। और ये इस प्राइस में तो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर, क्योंकि इस प्राइस में आपको यही इकलौता प्रोसेसर मिलता है डुअल कोर के साथ। तो इसी के साथ चलते अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ। ये है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड के लिए हमने यूज़ किया है जेब्रॉनिक G41 सॉकेट 775, जो हमारे सीपीयू के लिए बेस्ट है, क्योंकि ये दो मदरबोर्ड आते हैं, जेब्रॉनिक G31 और G41। G31 करता है DDR2 सपोर्ट और G41 करता है DDR3 सपोर्ट, और हमने यूज़ किया है G41 यानी DDR3, और ये 8 GB तक रैम सपोर्ट कर सकता है। तो इसके चलते अपने नेक्स्ट कंपोनेंट के साथ जो है रैम के लिए हमने यूज़ की है हाइनेक्स की DDR3 1333 मेगाहर्ट्ज़ की 2 GB रैम की 2 स्टिक, यानी कि टोटल 4 GB। अगर आप छोटी मोटी गेमिंग करना चाहते हैं और छोटी मोटी एडिटिंग करना चाहते हैं तो 4 GB आपके लिए काफ़ी है, नहीं तो आप 8 GB ले सकते हैं, लेकिन आपका बजट थोड़ा 15,000 तक पहुंच जाएगा। तो हमारा जो CPU है वो कूलर के साथ नहीं आता, तो आपको अलग से कूलर लेना पड़ेगा जो सॉकेट 775 के साथ कंफर्टेबल हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप ले सकते हैं या फिर चेक कर सकते हैं कि कौन सा कंफर्टेबल रहेगा। और हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है HDD यानी कि हार्ड डिस्क। उसके लिए हमने यूज़ किया है WD की 160 GB SATA हार्ड डिस्क। ये इस प्राइस में काफ़ी अच्छी हार्ड डिस्क है। इसको आपको 999 में मिल जाएगी, यानी कि 1000 रुपीज़ में आपको ये मिल जाएगी अमेज़ॉन पे। अगर आप मार्केट से लेते हैं, जैसे कि नैरो प्लेस में, अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको और सस्ती मिल सकती हैं। तो चलते अपने पावर सप्लाई की तरफ, जो है सर्कल का 400 वोल्ट SMP। ये इस बिल्ड के लिए काफ़ी सफिशिएंट पावर सप्लाई है, आप इसे आराम से ले सकते हैं। नहीं तो आप 300 वोल्ट भी ले सकते हैं, वो भी आपका काम चला देगा आराम से। इसका जो प्राइस है वो है 700 रुपीज़, आप इसे भी अमेज़ॉन से ले सकते हैं। अगर प्राइस बढ़ गया होगा तो कोई बात नहीं, ये 1000 रुपीज़ से ऊपर नहीं बढ़ेगा, 800-900 हो जाएगा। जो हमारा नेक्स्ट पीसी कंपोनेंट है वो है ग्राफिक कार्ड। ग्राफिक कार्ड के लिए हमने यूज़ किया है गीगाबाइट का या फिर जोटेक का GT 710 2 GB PCI एक्सप्रेस ग्राफिक कार्ड। ये 2 GB का है। अगर आप गीगाबाइट का लेते हैं तो आपको DDR3 मिलेगा, लेकिन अगर आप जोटेक का लेते हैं तो आपको 2700 में यानी कि 2700 में आपको DDR5 मिलेगा। तो मैं आपको जोटेक ही रिकमेंडेड करूँगा कि आप वही लें, और ये आपके मदरबोर्ड में आराम से। तो हमारा लास्ट पीसी कंपोनेंट है वो है कैबिनेट के लिए हमने गेमिंग कैबिनेट यूज़ किया है, जो BBC की तरफ से है, और ये इसका जो प्राइस है वो है 1800। आप इसे आराम से ले सकते हैं, ये आपके बजट में भी है, और इसमें RGB लाइटिंग भी थोड़ी बहुत दी रखी है, और ये दिखने में भी काफ़ी अच्छा है। तो इसी के साथ आपका पीसी बिल्ड ख़त्म होता है और टोटल आपका अमाउंट होता है 1200 रुपीज़, यानी कि 12K। और आप ये, अगर आपका बजट इतना ही है तो ये आपके लिए बेस्ट पीसी बिल्ड है। तो बस दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आपको वीडियो और अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके कोई फ्रेंड है कि उसे पीसी बिल्ड करना है और उसे दिक्कत आ रही है, इस वीडियो को उसको शेयर कर दीजिएगा। तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।